अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज आपको 15 अप का अराइवल दिखा रहे हैं। मुल्तान पहुंच रही है, शेरशाह जंक्शन से निकल आई है और स्पीड इसको 80 की स्पीड से गाड़ी को लेके आ रहा है ड्राइवर। 2 घंटे 10 मिनट आज डिले है ये, और Geo 40 इसको लीड कर रहा है। ये देखें दोस्तों, आज बदल हुए में स्मोक नहीं है आज। ये देखें दोस्तों, आ रहा है ड्राइवर गाड़ी को लेके। इसका व्लॉग बना के आपको दिखा रहे हैं। इस वीडियो को देखें और एंजॉय करें। दोस्तों देखते हैं इसको पावर कौन सी लीड कर रही है। (9020) इसको लीड कर रही है दोस्तों। देखें दोस्तों, जा रही है, मुल्तान पहुंच रही है। ओके, अल्लाह हाफिज़।